तो हेलो गाइस, देखते हैं आज हम पार्सल उठाते हैं और इसको दूसरे एड्रेस पर पहुंचाना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और इसका गेट खोलते हैं। ये हमने खोला, तो पहला हेलो गेट, गाइस, दूसरा गेट। देखते हैं हमें क्या हमें करना क्या करना चाहिए। चाहिए। तो दोस्तों स्टार्ट हो गया। अब आगे इस मशीन में ले चलते हैं और पार्सल को उठाकर उसमें रखते हैं, ट्रक में। चलो दोस्तों, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। आगे चलकर हमारे वीडियो को पूरा देखना, ऐसे ऐसे वीडियो लाते रहेंगे तुम्हारे लिए। तो हमने उठा दिया ये पार्सल और अब इसको ऊपर उठा लेते हैं और चलते हैं लेकर ट्रक की ओर। ट्रक में रखते हैं इसको, फिर दूसरा उठाएंगे, इसको रख कर इसको नीचे कर देते हैं। ये लो, नीचे कर दिया इसको और उसको दबाए रखना है ताकि आगे पहुँच जाए। ये हमारा पार्सल लग गया। अब दूसरा उठाते हैं, दूसरे को भी रखते हैं वहाँ पर। चलो उसको सिग्नल, जहाँ सिग्नल दे रहा है वहाँ पर उठाकर इसको रखते हैं अपने। तो ये हमने उठा लिया। चलो चलते हैं ट्रक की ओर। तो दोस्तों, हमने दोनों पार्सल रखने के लिए मशीन का इस्तेमाल किया है और ये हो गया लोड। अब गेट बंद करते हैं और चलते हैं। चलो गेट बंद कर लिया। अब चलते हैं दूसरे अड्डे पर, लेकर चलते हैं इसको वहाँ पे उतारना। तो दोस्तों हमने स्टार्ट किया, तो देखते हैं क्या क्या होता है रास्ते में। ये हमने निकाला बाहर। शुरू में ही हमारा ट्रक नीचे गिर गया। हमें हमने फिर दोबारा स्टार्ट किया। चलो चलते हैं। तो दोस्तों अभी हमारा बहुत ही मज़ा आने वाला है इस गेम के अंदर। आगे चलकर इस रास्ते में बहुत ही मज़ा आने वाला है। ऐसे ऐसे रास्ते आएंगे, पूरे कट में डर लगेगा, ऐसा मौत सा लगेगा। ऐसा ऐसा रास्ता आता है इस गेम में। तो दोस्तों हमने बचा लिया बार बार जल्दी से, क्योंकि जल्दी गड्डी है। थोड़ा सा काटते हैं तो जल्दी कट जाता है। तो दोस्तों इस गेम ने तो बड़ा मज़ा दिवा दिया। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। तो दोस्तों आगे देखते हैं क्या होता है। बहुत ही मज़ा आने वाला है वीडियो के अंदर। ये गेम बहुत ही अच्छा है, ट्रक चलाने में मज़ा आता है। तो देखते हैं आगे आगे क्या होता है। ये देखो अभी कितना दूर पड़ा है दोस्तों। वो देखो सामने से दूसरा एयरपोर्ट दिख गया ट्रक वाला, और वहाँ पर उतारते हैं इसको, ले जाते हैं इसको। जहाज़ तो नहीं उतारेंगे हम इसको। ओ माय गॉड। तो हेलो दोस्तों, हमारी वीडियो देखना और ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना। ये देखो दोस्तों, बार बार बच गया हमारा ट्रक नीचे गिरने से। तो फिर भी हम हार नहीं मानेंगे, इसको उधर ले जाकर ही छोड़ेंगे। तो देखते हैं आगे क्या होता है। ये लो हमारा आ गया अड्डा, और अड्डे से इसको सारा माहौल उतारते हैं इधर, फिर आगे बताते हैं करना क्या है। ये लो, ये आ गया अपनी मंजिल पर। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर। ये देखो अब इधर पार्सल उतार देते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। मशीन देखते हैं किधर खड़ी है, मशीन से उतारेंगे।